सीधा बेटा सामने देख सामने फीलिंग होती है ये नहीं हो कुछ नहीं आना तो मेरे हाइट का होगा सामने देखो नीचे रिलैक्स रिलैक्स ये उठा मत ये उठा मत ये उठा मत ये करवट आ जाए इसको ऊपर ऊपर है रिलैक्स ये उठा मत अरे अभी बढ़िया सांस लेना है छोड़ना है अंदर तक खिंचाव गया इधर तक आया वहीं तक आया पैर पकड़ो ना सांस लेंगे छोड़ेंगे हाँ लेग लेंथ दैट quickly बस बिकॉज नो बात मत करो जेल पेन है क्या किसी जेल पेन है क्या चल पे थोड़ा पेन बढ़ेगा इनका एडजस्टमेंट होगा थोड़ा पेन बढ़ेगा तो टेंशन में नहीं आना ठीक है तो उसी का मेडिसिन लेना नहीं नहीं मेडिसिन नहीं लेना पेन बढ़ेगा मतलब कितने दिन तक रहेगा पेन 2-3-4 दिन मतलब बैठने में प्रॉब्लम 2-3-4 दिन प्रॉब्लम वैसा नहीं होगा थोड़ा पेन होगा हाँ सीवियर पेन नहीं होगा कि मतलब बर्दाश्त नहीं कर पाएगा हाँ बड़ा हैवीनेस लगेगा अनइजीनेस लगेगा ऐसे तो ये कितना व्हाट इज द परसेंटेज निकलना चाहिए चलो हटो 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 उधर जाओ ना
से दर्द हो रहा है नहीं, शुक्रिया आपकी होगी। यहाँ नहीं, आप ऐसे पकड़े ना तो चुभ नहीं, यहाँ कोई दर्द नहीं है। नहीं नहीं। वन साइड टर्न होंगे आप आ जाए सिर्फ ऐसा चेक सकते हैं पकड़ो उससे। हाँ ऐसा चेक सकते हैं ठीक है दर्द हो रहा तो बोल। नहीं नहीं। हाथ नीचे रख देंगे। कोई प्रॉब्लम हो रही ना नहीं घूम जाओ। नहीं बस ऐसे ही रहना ये पकड़ लेंगे सर आप हाथ जी। एक हाथ यहाँ लगा देंगे उसको अपनी तरफ लेना है अपनी तरफ लेना वहाँ तक 300 थोड़ा पैर पकड़ थोड़ा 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 जरूरत है। वन साइड टर्न करेंगे उधर साइड तो हो गया क्या उसका? उसका तो 30-40% इम्प्रूवमेंट हुआ है अच्छा। खड़ा हो जाएंगे नीचे खड़ा हो जाओ। टॉवल देना टॉवल टॉवल आप कुछ नहीं करो आप हाथ में दो पैर पकड़ के नीचे बैठ जाए यहाँ बैठे वन साइड और इस बार और आगे खड़ा। कमर सीधा उठना सांस लेना बाहर वॉक करो फिर 2 मिनट के लिए वॉक करके चल के दिखाए। टीवी बॉम्बे के टीवी जो बॉम्बे में जितने भी एडवर्टाइजमेंट सिखाते हैं ना हाँ वो उसके इंचार्ज है। सीधा जितना हो सके उतना सीधा चल के। हाँ, पहले से कुछ लग रहा है आपको बॉडी में कुछ चेंजिंग लूज टाइट हार्ड ट्रीटमेंट से पहले और अभी में हल्का या मूवमेंट कुछ चेंजेस क्या लग रहे थे? ठीक होना मतलब ठीक होने के लिए मैं नहीं बोल रहा हूँ नहीं नहीं, ऐसा नहीं, जो हो रहा है होता कुछ चेंज तो लग रहे नहीं। अर्जुन आ गया